अच्छा खासा ठंड में चुपचाप पड़ा था, अब गर्मी आ रही है। ये लोग मुझे 24 घंटे घुमाएंगे, मुझे चक्कर आने लगते हैं, लेकिन किसी को मेरी परवाह नहीं। कमरे की मत बोल पंखा भाई, तेरे से ज्यादा तो मेरी हालत खराब है। मेरा पति बाहर की गर्म हवा ठंडी करके मुझे देता है और ये लोग मजे से आराम करते हैं। बाद में मेरा पति जब ठंडी हवा मांगता है तो मैं दे ही नहीं पाती हूँ। हाय गर्मी। क्या बताएं अपना हाल, ठंड के मौसम में खाली खाली पड़ा था, अब गर्मी आ रही है। लोग मुझ में ठूस ठूस कर सामान भरेंगे, सांस तक नहीं ले पाता हूँ। बस थोड़ा रहम करना आप सब। फॉलो करना मत भूलना।